हेलो भाई, ये देखिए एक और लुका खुफी वाला वीडियो आ गया और वीडियो को लास्ट तक देखें और मजा रुको आएगा। अभी साले देखिए तुमको बताते हैं। देखिए क्या करने जा रहा है। अरे भाई, साला इसको आज लगता है तुमको आज मार जिंदा देगा नहीं था गोली से। छोड़ेंगे, ना ही रहोगे तुम और ना ही आएगी खांसी। मार देगा था गोली से यार भाई। नहीं मार पाएगा लगता है, खोपड़ी उसका बचा लेगा। कहाँ गया बे? भाई कहाँ चला गया भाई? और अभी तो रुको। अरे भाई पाकिस्तान में आ गया क्या? साला आज तो बच गए। ओ हे पाकिस्तान भगवान, में आ गया भाई। किसी तरह मेरी खांसी ठीक कर दे। तो बोल रहा नहीं है तो खांसी के भगवान, चक्कर में किसी आज दिन तो मैं मेरी बच गया जान चली मरते जाएगी। मरते। इसकी वजह से मैं मर जाऊंगा। भाईजान पकड़ो इसको। पाकिस्तानी बोल रहे हैं हमारे जासूस, हिंदुस्तानी पाकिस्तान में जासूस आ गया। तो पार्टी लोग